भाइयों, मैं आपका दोस्त दुर्गेश प्रजापति और मैं आपको दिखा रहा हूँ फिंचेस की प्रोग्रेस। ये 3 चिक्स निकल आए हैं। मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ थोड़ा। और ये दूसरी मटकी है, इसमें भी चिक्स निकले आए हैं। मुझे तो दिख नहीं रहा कितने हैं इसमें। ठीक है, तीसरी मटकी खाली है। चौथी में इसमें मादी बैठी हुई है। बैग ले कर दिया उन्होंने, शायद अभी नहीं किया है। इसमें मादी बैठी हुई है। इसमें अंडे रखे हुए हैं, पता नहीं कितने हैं अंडे हैं इसमें। 8-10 के लगभग हैं। इसमें कुछ नहीं है। इसमें नर बैठा हुआ है, पता नहीं अंडा है या नहीं, ये दिखा नहीं पा रहा हूँ मैं आपको। ठीक, तो सब्सक्राइब करें।